हिल मैना मकाऊ है। पहाड़ी मैना वो पढ़ भी रहा है। उनके लिए दाना डाले गए सुराही में। एक ये है रेड एंड ब्लू। ये ग्रेट हॉर्नबिल है। ग्रेट हॉर्नबिल ऊपर ग्रेट हॉर्नबिल ऊपर तोता। बड़ी गिलहरी वाह। ये व्हाइट पीकॉक है, देखिए। नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान लखनऊ में सफेद मोर देखिए, क्या ब्यूटी है इसकी, देखिए मजा आ गया दोस्तों। गोल्डन फीजेंट माउंटेनियस फॉरेस्ट ऑफ वेस्टर्न एंड सेंट्रल चाइना। गोल्डन कलर कहते नहीं, कितना अच्छे से सजाया है। पक्का कलर अलग है। गोल्डन फीजेंट तो रिफ्लेक्ट हो रही है इसकी लाइट। क्या है? सफेद फाख्ता, ये है फाख्ता। ये है फाख्ता चिड़िया जो कैक्टस और मेहंदी के पेड़ों के बीच में अपना घोंसला बनाते हैं। फीजेंट बर्ड, वाह व्हाट द ब्यूटी। ग्रासी एंड क्रैगी हाईलैंड्स कवर्ड विद स्क्रब हिमालयन रीजन में पाया जाता है। चीर फीजेंट
तो 4 इतने बड़े उद्यान में 2 साल का क्या मतलब ये अलग से है क्या पार्क बटरफ्लाई वाला? है? तो इसी के अंदर बड़ा